एक व्यक्ति है, जॉब कर रहा है, उसके पास टाइमिंग थोड़ी कम है पूजा पाठ करने के लिए, बट वो जब सुबह उठता है तो ये सोच के उठता है कि मुझे जॉब पे अपना 100% देना है। जॉब भी कर रहा हूँ, काम भी कर रहा हूँ, तो माइंड में उसके ये विचार रहना चाहिए कि ये दिन जो दिया है, ये जीवन जो दिया है, ये जो मैं देख पा रहा हूँ, ये जो मैं कमा पा रहा हूँ, ये सब मेरे ईश्वर की देन है। ये विचार अगर उसके मन में है तो आप आध्यात्मिक हो। आध्यात्मिकता एक्शंस से ज्यादा आपके विचारों में आनी चाहिए, और वही असली आध्यात्मिक व्यक्ति जो है